जिंदगी सिर्फ इस बात पर डिपेंड नहीं करती कि कौन तुम्हें लाइक करता है। असली बात यह है कि कौन तुम्हारी बाउंड्रीज को रिस्पेक्ट करता है, कौन तुम्हारी खामोशी को समझता है और कौन बिना बोले तुम्हारे लिए खड़ा रहता है। आजकल लाइक करना बहुत इजी है, पर किसी की वैल्यू समझना बहुत रेयर होता है। जिंदगी का एक गहरा ज्ञान है। जो इंसान तुम्हें समझने की कोशिश करता है वो तुम्हें कभी हर्ट करने की जल्दी नहीं करता, क्योंकि उसके लिए तुम सिर्फ एक ऑप्शन नहीं, एक जिम्मेदारी होते हो, एक एहसास होते हो। इसलिए उन लोगों के पीछे मत भागो जो सिर्फ तुम्हें पसंद करते हैं, उन्हें पहचानो जो तुम्हें समझते हैं। क्योंकि लाइक होना आसान है,